आदमी इसको टेस्ट करेगा। LG रेफ्रिजरेटर मॉडल GL-305VV5 2010 290 लीटर्स 5 स्टार रेफ्रिजरेटर में हम फ्रीज़र में थर्मोस्टेट थर्मामीटर लगा रहे हैं। नॉर्मल सेटिंग 3 पे है ये। अब इसका टेम्परेचर है 22। RC में भी हम टेम्परेचर मीटर लगा रहे हैं। सेटिंग इसका 4 पे हमने किया है। इसका टेम्परेचर अभी 24.4। इसका अभी हम चालू करने वाले हैं। क्या प्रॉब्लम है इसका हम आपको एक्सप्लेन करना चाहते हैं। बाईस 5 कंप्रेसर चालू है। हीट हो चुका है कंडेंसर, बॉडी भी हीट होगा। फिर से हीट हो चुका है। +10 फ्रीजर में आ चुका है। 9.8 फ्रीजर टेम्परेचर। रेफ्रिजरेटर टेम्परेचर है 20.5, कम होते जा रहा है। जितना चलता रहेगा उतना टेम्परेचर कम हो जाएगा। रेफ्रिजरेटर का टेम्परेचर 1 से लेके 6 के बीच में ही होना चाहिए, तो उसे ओके माना जाएगा। ना तो माइनस में जाना चाहिए और ना ही 6 के ऊपर रहना चाहिए। ये बंद हो गया। 19 टेम्परेचर 18.9 6 माइनस फ्रीजर टेम्परेचर अभी 6 दिखा रहा है। -12 इस ओके। रेफ्रिजरेटर आपका फ्रीजर कंपार्टमेंट रेफ्रिजरेटर 1 से लेके 6 के बीच में होना चाहिए, तो उसे ओके माना जाएगा। (4.9) 4.7 फ्रीज़र माइनस में जाना चाहिए। इसमें इस फ्रिज में क्या प्रॉब्लम है हम आपको बताते हैं।
टाइम लगेगा प्रॉब्लम। थ्री पॉइंट फोर फ्रीजर कंपार्टमेंट टेम्परेचर, रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट 17.4। जैसे जैसे चलता रहेगा वैसे वैसे कूलिंग बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे टेम्परेचर कम होता जाएगा। 17.2 टेम्परेचर अभी दिखा रहा है। ये फ्रीज़र कंपार्टमेंट, ये रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट है। नीचे वाले को रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट बोला जाता है और ऊपर वाले को फ्रीजर कंपार्टमेंट बोला जाता है। 2.8 2.3 17 is 1.7 1.5 1.3 रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट का टेम्परेचर। प्रॉब्लम थर्मामीटर में प्रॉब्लम है। 16.3 16.2 प्रॉब्लम। 0.8 फ्रीजर टेम्परेचर। बढ़ते जा रहा टेम्परेचर। वन पॉइंट वन टेम्परेचर हो गया। 16.1 है रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट का टेम्परेचर। सोलह पॉइंट वन रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट का कूलिंग। 16 फ्रीजर टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, प्लस में जा रहा है जो कि माइनस में जाना चाहिए। 1.4 हो रहा है। प्रॉब्लम क्या है इसमें हम एक्सप्लेन करते हैं आपको। टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। 1.7 हो चुका है, अभी 1.8 हो चुका है। कूलिंग माइनस में जाने के बजाय प्लस में जा रहा है। रेफ्रिजरेटर फ्रीजर कंपार्टमेंट का कूलिंग 1.9 हो चुका है अभी। प्रॉब्लम है इस फ्रिज में 16.2 में अटका ही है। रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट का ये भी बढ़ रहा है। फ्रीज़र टेम्परेचर 2 पे जा चुका है अभी। इसका प्रॉब्लम क्या है हम आपको बताते हैं। 2.1 2.3 फ्रीज़र टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। इसका कारण क्या है हम आपको बताते हैं बहुत जल्द।
2.3। रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट का टेम्परेचर 16.4। कभी बढ़ रहा है कभी कम हो रहा है। टू 2.4 फ्रीजर टेम्परेचर। अरे 2.5 हो गया। प्रॉब्लम क्या है आपको भी एक्सप्लेन करते हैं हम। ये जो थर्मोस्टेट है इसका ये ख़राब है, जिसके वजह से लो कूलिंग में भी कट ऑफ हो रहा है। अभी इसका कंप्रेसर चेक करते हैं। इसका कंप्रेसर बंद है, फैन मोटर भी बंद है। कंप्रेसर भी बंद है। अभी हम थर्मोस्टेट घुमा के हम चेक करते हैं। अभी हम इसको घुमाएंगे। चालू हो गया। इसका थर्मोस्टेट का प्रॉब्लम है। पंखा चालू हो चुका है, जो लो कूलिंग में कट ऑफ हो रहा है, जो कि नहीं होना चाहिए। अभी देखिए थ्री 3.1 है। अभी कूलिंग बढ़ता जाएगा। 2.9 अभी -12 तक जाएगा। अभी हमको थर्मोस्टेट चेंज करना पहले। ये है जूना थर्मोस्टेट। अभी हम इसको चेंज करने वाले हैं। ये है थर्मोस्टेट एलजी का। ये यहाँ पर लगता है। अभी हम लगाने वाले इसको। हमने चेंज कर दिया इसका थर्मोस्टेट। ये है जूना वाला। अभी हम चेक करेंगे इसको। फिर से हम चालू करने वाले हैं इसको। हम थर्मोस्टेट लगा दिया। फिर से हम थर्मोमीटर लगाने वाले हैं इसमें। थर्मोस्टेट चेंज किया है। अभी टेम्परेचर हम आपको दिखाते हैं। 4.7 और यह है 22.9। देख सकते हैं माइनस में जा रहा है। अभी -0.4 फ्रीज़र का टेम्परेचर है अभी। और रेफ्रिजरेटर का टेम्परेचर है 18.7। इसमें प्रॉब्लम था थर्मोस्टेट का, जो हमने चेंज किया। अभी -12 टेम्परेचर आराम से जाएगा। और रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट में 0 से लेके 6 इस ओके। माइनस में कभी नहीं जाना चाहिए रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट। -1.1 टेम्परेचर। जो कि थर्मोस्टेट ख़राब होने की वजह से कूलिंग नहीं हो रहा था। अभी 100% कूलिंग होगा। -1.4 फ्रीज़र का टेम्परेचर अभी बढ़ते जा रहा है और ये 12 तक जाने वाला है। हमने इसको सेटिंग 4 पे किया है। नीचे का थर्मोस्टेट का सेटिंग। तो थर्मोस्टेट ख़राब होने की वजह से ये प्रॉब्लम आ सकते हैं। या तो ज़्यादा कूलिंग होगा या तो बहुत कम कूलिंग होगा। 1.7 टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है। 1.8 फ्रीज़र टेम्परेचर। 1.9 -2
18 प्लस 18 है रेफ्रिजरेटर टेम्परेचर। ये 0 से लेकर 6 के बीच में होना चाहिए, तो इसे ओके माना जाएगा। अभी -2.2 टेम्परेचर फ्रीज़र टेम्परेचर, -2.4 टेम्परेचर फ्रीज़र। तो थर्मोस्टेट का प्रॉब्लम आपको मैंने दिखाया। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। गॉड ब्लेस यू। अभी 12 टेम्परेचर जाने के लिए बहुत टाइम लगेगा, कम से कम 15 से 20 मिनट जाएगा। मैं 3 तक आपको दिखाऊंगा, इसके बाद मैं बंद कर दूंगा। -2.7। ये है जुना थर्मोस्टेट, जिसकी वजह से कूलिंग नहीं हो रहा था। अभी -2.8 2.9। तो थर्मोस्टेट या तो ज़्यादा कूलिंग करेगा या तो कम कूलिंग करेगा या तो कंटिन्यूटी नहीं आएगा। तो 3 बातों में इसको ख़राब माना जाता है। या तो इसका जो सेटिंग है उसके हिसाब से इसको कूलिंग करना चाहिए, और कंटिन्यूटी नहीं है तो भी इसे ख़राब माना जाता है। अगर हमने रखा है 2 पे और -डिग्री जाता है तो भी इससे ख़राब माना जाएगा, और हमने रखा है 2 पे फिर भी कूलिंग नहीं होता है तो इसे ख़राब माना जाएगा। तो ये 3 वजह की वजह से ख़राब माना जाता है। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। -3 डिग्री जा चुका है। गॉड ब्लेस यू।